हेलो एवरीवन, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। आई एम शिवानी खन्ना। कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे सब। सर्दी खांसी जुकाम से कैसे बचें, आज का टॉपिक यही है। आज का व्लॉग मेरा इसी से रिलेटेड ही है। एक्चुअली मैं खुद इस प्रॉब्लम में आ गई थी। ये समस्या मेरे साथ भी हुई है। मुझे भी बहुत ज़्यादा खांसी फीवर जो ठीक ही नहीं हो रहा था। लास्ट 2 डेज़ पहले भी मैं एंटीबायोटिक्स इंजेक्शंस हॉस्पिटलाइज भी हो चुकी हूँ, पर मुझे 70% रिज़ल्ट मिला। अभी भी मैं प्रॉपर ठीक नहीं हूँ, मेरी आवाज़ अभी भी अच्छे से नहीं आ रही है। फिर मुझे ऐसा लगा कि मुझे आयुर्वेदिक कुछ चीज़ें यूज़ करनी चाहिए। और सीरियसली गाइस, मैं पतंजलि स्टोर रूम गई और वहाँ से मैंने स्वामी रामदेव जी के कुछ प्रोडक्ट्स लिए और मैंने उनको एक ही दिन यूज़ किया। तो आज मैं आप सबके सामने व्लॉग बना रही हूँ और यही चीज़ मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूँ। चाहे बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, बच्चे हैं, किसी को भी खांसी जुकाम बुखार हो, सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो कृपा करके घरेलू रेमेडीज़ यूज़ करें या फिर आयुर्वेदिक यूज़ करें। एंटीबायोटिक्स ज़्यादा ना लें, हेल्थ के लिए नुकसान है। तो मैं आपको बताती हूँ कि मेरी खांसी मेरा फ़ीवर कैसे ठीक हुआ। सबसे पहले मेरे हाथ में ये छोटी सी पुड़िया है। ये छोटी सी पुड़िया क्या चीज़ है? ये दिव्य पतंजलि स्वामी रामदेव जी की है। देखने में ये छोटी सी पुड़िया ही, पर ये जादू की पुड़िया है। इसका नाम है सीतोपलादी चूर्ण। सीतोपलादी चूर्ण इतना अच्छा है, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे इसमें मलट्ठी है, सौंफ है, मिश्री है, दालचीनी है, बहुत कुछ है। इसको आधी से भी थोड़ी सी कम चम्मच लेके शहद में मिला के इसको थोड़ा थोड़ा खाएं, दिन में 2 बार। मैंने इसको लिया और मेरी आवाज़, मेरा गला बहुत ज़्यादा सही हो गया। एक ये चीज़ है सीतोपलादी चूर्ण, जो मैं डिस्क्रिप्शन में पूरा का पूरा आपको इसका मेंशन कर दूँगी। और दूसरा मेरे हाथ में है श्वासारी। ये है श्वासारी सिरप, जो ये यूज़ करोगे तो इससे खांसी जुकाम, बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं, बड़े भी यूज़ कर सकते हैं, बट जो 5 साल से छोटे बच्चे हैं उनको मत दीजिए। ये दिन में 2 बार 2 चम्मच पी सकते हैं। अगर ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो दिन में 3 बार भी पी सकते हैं। श्वासारी, इसको भी मैं डिस्क्रिप्शन में इसको मेंशन कर दूँगी। तो मैंने ये दोनों चीज़ें यूज़ की हैं और इसी से ही मेरी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना। राधे राधे दोस्तों।